हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरी सारी फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? एकदम बढ़िया ना? वेरी गुड। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ अपना मॉर्निंग में लंच बॉक्स से लेकर के लंच रूटीन शेयर करने वाली हूँ, विंटर स्पेशल। और जो विंटर्स में हम लोगों के लिए कुछ एक्स्ट्रा काम होते हैं वो भी मैं दिखाऊंगी कि सुबह के समय में हम लोगों को कितने छोटे छोटे से काम करने होते हैं जो कि बहुत ज्यादा जरूरी हो जाते हैं। और खासकर सर्दियों के दिनों में जो सब्जियां आती हैं, ज्यादा सी आती हैं और उनको साफ करने में बहुत टाइम लगता है। और कुछ व्यूअर्स का कहना था कि फ्रिज ऑर्गेनाइजेशन वीडियो शेयर करें, तो आज मैं थोड़ा सा पार्ट वो भी दिखाऊंगी कि मैं फ्रिज में किस तरीके से विंटर्स में जो सब्जियां आती हैं उन्हें कैसे रखती हूँ। आज सुबह मैंने दोनों बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बनाया था आलू मटर। आलू की प्लेन सूखी सब्जी, जीरा आलू तो बनते ही रहते हैं जब भी कुछ सब्जी ना हो, लेकिन सीजन है मटर का तो आलू मटर बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैंने पहले आलू छौंक दिए थे, खूब अच्छे से फ्राई होते रहे। उसी बीच मैंने मटर छील ली थी, क्योंकि मटर कल रात में घर में आई थी और मैंने मटर छील के नहीं रखी थी। तो देखो, यही होता है कि मटर अगर छीली हुई नहीं रखी रहे तो सुबह सुबह जब जरूरत होती है टिफिन के समय में तो कितना अर्जेंट हो जाता है। तो बस ये है कि आलू पकते रहे और मटर के दाने निकल गए, तुरंत मैंने धो के डाल दिया। और अब ये सब्जी तैयार हो गई है तो फुलके सेक रही हूँ मैं। बच्चों को टिफिन में मैं हमेशा रोटी ही देती हूँ। जब स्टफ्ड पराठे बनाते होते हैं तब पराठे बनाती हूँ, जैसे मूली गोभी या फिर पालक मेथी के पराठे बनाने हैं। लेकिन अगर सब्जी रोटी देनी है तो रोटी ज़्यादातर देती हूँ मैं। तो बस दोनों बच्चों के टिफिन के लिए ये रोटियां सेकी है मैंने। सर्दी के दिनों में पराठे अक्सर घर में बनते ही रहते हैं, कभी रात के खाने में गरम गरम सब खा रहे हैं तो मैं पराठे सेक देती हूँ, क्योंकि पराठे गरम गरम खाने में अच्छे लगते हैं और विंटर सीजन में खासकर पराठे बनते ही रहते हैं। तो टिफिन में ना रोटियां एकदम नरम भी रहती हैं और शुरू से मैंने आदत लगा रखी है बच्चों को, तो रोटी वो बड़े आराम से खा लेते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि रोटी टिफिन में क्यों। और अब रोटियां बन गई हैं तो टिफिन में देखो ये कितने फ्राई फ्राई आलू, ना ऐसे शोभी को बहुत पसंद है, एकदम फ्राई आलू। और ऐसे आलू लाल लाल बनाने हैं तो थोड़ी धीमी आंच में तेल में आलू डले रहने दो तो खूब अच्छा सा फ्राई हो जाता है। और आज आलूओं को फ्राई होने के लिए टाइम भी मिल गया, क्योंकि उतने बीच मैंने मटर छील ली थी। अब बच्चों के टिफिन पैक कर दिए हैं। इसीलिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो हम लोग एक दिन पहले से छील के रख लें, मटर हैं, पत्ता गोभी वगैरह काट के रख लेते हैं, या फिर हरी मिर्ची साफ रखी रहती है, धनिया पत्ती साफ रखी रहती है। तो सुबह सुबह बच्चों के टिफिन बनाते वक्त ज़्यादा टाइम, जब दोनों ही बच्चे चले गए स्कूल और उसके बाद ओम को भी आज जल्दी निकलना था, तो आलू मटर की सब्जी और रोटी उन्होंने भी खाई थी और साथ में दही लिया था उन्होंने। दूध नहीं लिया था। ताज़ी दही अच्छी लगती है कभी कभी चेंज करने के लिए, उनको अक्सर दही देती हूँ मैं। और ये अब मैंने टमाटर धुल के साफ करके रखे हैं, जब पानी सूख जाता है फिर मैं फ्रिज में रखती हूँ। और फ्रिज में भी एक बास्केट में ही मैं टमाटर रखती हूँ, पहले भी बताया था मैंने। और ये है मटर, कल आई थी 1.5 किलो मटर थी तो मैंने वैसे ही थैले में रखी रहने दी, क्योंकि रात में जब वो ड्यूटी से लौटे तब लेके आए थे और काम के बाद तो बहुत थक गई थी। मैं सोची थी सुबह ही सब साफ करूंगी। और ये आया था मेथी का गुच्छा, और बैंगन आए हैं 2 बड़े बड़े और एकदम हल्के बैंगन हैं। बैंगन की पहचान यही होती है, साइज बड़ा हो लेकिन वो हल्का सा हो, तो अंदर बीजे वगैरह नहीं निकलते। देख के ही लग रहा है कि एकदम अच्छा बैंगन निकलेगा। तो आज मैं बैंगन का भरता बनाऊंगी लंच के लिए। और ये मेथी की पत्ती साफ करके रखूंगी। अगर ये मेथी साफ रखी होती कल शाम को तो मैं आज सुबह बच्चों के लिए मेथी के पराठे बनाती टिफिन के लिए, चूंकि साफ नहीं थी और सुबह टाइम लगता है। तो यही चीज़ हो जाती है कि विंटर सीजन में हम लोगों को 2-3 काम ऐसे होते हैं जो करने ही पड़ते हैं, चाहे जितनी भी कमर दुख रही हो, चाहे जितना आलस आ रहा हो। खुद नहीं करो तो किसी दूसरे से करवाओ, मतलब करके ही रखने पड़ते हैं। तो अब ये मटर मैं छील के रख रही हूँ। मैं अक्सर मटर छील के ही रख लेती हूँ। इत्तेफाक था कि आज ख़त्म थे मटर, तो फिर वही है कि छौंक दिया आलू, उतनी देर खड़े खड़े मैंने जितने भी 15-20 मटर छीले और फट से सब्जी बना दी बच्चों के टिफ़िन के हिसाब से और नाश्ते के लिए। अब ये मटर छील के रख रही हूँ। तो देखो ये डब्बा है, तो ऐसे मैं फ्रिज में रखने के लिए इस तरीके के फ्लैट डब्बे यूज़ करती हूँ जो स्पेस कम लें और सामान ज़्यादा आ जाए। तो ऐसे इसमें रख लूँगी मैं मटर। और बहुत दिन तो नहीं रखने वाली है, मतलब चलेगी, 2 दिन में ही ख़त्म हो जाएगी। 2 बार कुछ बनेगा, मैं मेथी मटर मलाई बनाऊंगी तो उसमें यूज़ करूँगी। तो मटर छील के रख लिए। और ये छिलका देखो, एक टोकरी पूरी तैयार और दाने इतने से निकलते हैं। मटर तो इन दिनों खराब भी होती हैं बीच बीच में, और कुछ हल्की भी रहती हैं, ज़्यादा दाने भरे नहीं रहते। ताज़ी आ रही है ना, छोटे दाने की है। तो बस मेथी मटर मलाई बनाऊंगी मैं।
तो उसके लिए सब करके रख लूँगी। आज तो बैंगन का भरता बनाऊँगी, बाद में बनाऊँगी, तो उसके लिए साफ़ करके रखेंगे। और जितना भी छिलका निकला है मटर का वो मैंने अलग रखा है। 2 डस्टबिन है हमारे घर, दिखाऊँगी मैं। तो एक में मैं सारी हरी सब्जियों का छिलका रखती हूँ, जिससे कि फिर जैसे नीचे जा रहे होते हैं ना, तो घर के पास में ही कोई एक ढेर में डाल देते हैं तो जानवर खा लेते हैं। ज़्यादातर गाय के हिसाब से डालते हैं हम लोग। तो ये पत्ते पत्ते निकालती हूँ मैं मेथी के और ड्राई रखती हूँ, धुलती नहीं हूँ मैं। हरी सब्जियों को बहुत बार फिर रिपीट करके पूछते हैं व्यूवर्स, मैं हरी सब्जियाँ धुल के नहीं रखती हूँ। जिस वक्त मुझे यूज़ करना है मैं उसी वक्त धुलती हूँ। और चूंकि मेथी का बंच आपने देखा है बड़ा बड़ा सा, तो पत्ते अलग डंठल अलग, तो एक डलिया पूरी ये डंठल आ गई। और जो लास्ट में पत्ता दिखाया मैंने उसको कहते हैं बथुआ। इसकी तलाश कर रही हूँ मैं, बथुआ दिख ही नहीं रहा है भूसाल में। और ओम से मैंने बहुत बार बोला है। तो 2 डस्टबिन है, तो एक में मैंने मटर के छिलके और ये मेथी की पूरी डंठल वगैरह रखी हुई है। तो एक में मैं गीला और गंदा वाला कचरा, झाड़ू वाड़ू जितनी भी कचरा निकलता है वो डालती हूँ। और एक में मैं ये सारी हरी सब्जियों का, तो हरी सब्जियों वाला अलग ढेर में लगवाती हूँ। और गंदा वाला वो जो आती है मेड हमारे यहाँ, उसको देते हैं, जो बाहर साफ करती है सीढ़ी, वो लेके जाती है कचरा, तो वो लेके जाती है। और अब बैंगन भूनने की तैयारी होगी। तो एक बैंगन मैंने निकाल लिया है और मटर सूख गए हैं, ये टमाटर सूख गए हैं, मटर है, पत्ता गोभी भी आया था एक बंच पूरा। तो पूरा ये गांठ ये रख देंगे। और बैंगन ये सब मैं फ्रिज में रखूँगी। और ये जो बड़ा सा डब्बा देख रहे हो आप, टपरवेयर का बॉक्स है ये, इसमें मैं रखूँगी मेथी। तो मैं मेथी इस तरीके से, मानो कई बार हम लोग सोचते हैं शाम में बना लेंगे मेथी मटर मलाई, लेकिन शाम में नहीं बनाया, मानो अगले दिन बनाया, तो फिर ये पानी के मॉइस्चर से ख़राब हो जाती है। तो इसलिए नीचे पे एक पेपर लगा दिया है बॉक्स में। उसके बाद पूरी ड्राई मेथी है, खूब अच्छी साफ़, एक भी गंदा पत्ता नहीं है, डैमेज पत्ता नहीं है मतलब। और उसके ऊपर भी इस तरीके से नैपकिन रख देंगे डबल, क्योंकि ऊपर आ जाता है ढक्कन में मॉइस्चर ना। तो ये इस तरीके से पैक करके तो ऐसे फ्रिज में रख दूंगी मैं। और जितनी भी हरी धनिया की पत्ती है उसको मैंने रात में ही इसी तरीके से रख दिया था। आलस था मटर छीलने में, लेकिन जो धनिया की पत्ती का बंच था उसको मैंने रात में ही इस तरीके से पेपर में लगा के रखा था। और इस बॉक्स में मैं रखती हूँ करी पत्ता। जैसे जो मेरी फ्रेंड है भाभी जी, उनके यहाँ बड़ा सा झाड़ लगा है, तो कभी भी हम लोग आते जाते हैं तो आ गया बड़ा सा एक डंडल, और पत्ते पत्ते ऐसे तोड़ के मैं डब्बे में भर के रख लेती हूँ। और ब्रेड देखो, फ्रिज में ही रखना हो या बाहर रखना हो कहीं पर भी, तो हमेशा ऐसे क्लिप करके रखेंगे ना, तो ब्रेड ऊपर से ऐसे ड्राई नहीं होती है और चिट्टी वगैरह भी नहीं लगती है। तो ये क्लिप आते हैं, आप कोई भी पैकेट यूज़ करें, अगर आपने ओपन किया है तो उसे सील लॉक कर पाते हैं। तो फ्रिज में रखूंगी मैं सारी सब्जियां। सिर्फ बैंगन मैंने बाहर निकाला है जिसका मैंने अभी यूज, बाकी दूसरा वाला बैंगन भी फ्रिज में रख दिया। और इस तरीके से मैं हरी मिर्ची, नींबू और अदरक इनमें रखती हूँ, जो बने हुए एक्सटेंशन, ये मैंने पहले भी दिखाया था। और ये देखो इस तरीके से लॉक करके क्लिप लगा करके ही ब्रेड रखती हूँ मैं। तो इससे भी ना एकदम फ्रेश रहती है, अंदर ऐसे मॉइस्चर नहीं जाता ब्रेड में, और ब्रेड ऐसे सूखती नहीं है। और मैदा भी देखो, मैंने जैसे एक पैकेट मंगाया तो मैंने हाफ यूज़ किया, तो मैंने ऐसे रख के रबर बैंड लगा करके उसको भी फ्रिज में रखा हुआ है। कोई व्यूअर पूछ रहे थे कि आप फ्रिज में रखते हैं या बाहर रखते हैं, तो जैसे अगर लग रहा है कि काफ़ी दिन बाद यूज़ करना है तो फिर फ्रिज में रख देते हैं। और यदि लगता है कि हाँ अभी कल परसों तो यूज़ करना है, जब मार्केट से आया, तो फिर उसे बाहर ही रहने देते हैं कि भाई हमें यूज़ ही तो करना है। और बस अब मैंने ये बास्केट और थाली साफ़ कर ली। तो रात में जो सब्जी अगर आती है, देर रात हो जाती है, तो फिर यही होता है, सुबह सबसे पहला काम की सब्जी बिनार के रखो। अब मैंने बनाई है चाय ये मैं तो अपनी सुबह ही पी चुकी हूँ चाय। अब मैं जा रही हूँ छत पर, वो भैया आ चुके हैं। जब वो आते हैं तो नीचे वो बोर्ड से इलेक्ट्रिक कनेक्शन लेते हैं ना, तो फिर मैं समझ जाती हूँ वो आ गए हैं। अब उनका चाय पानी ऊपर आएगा। ये देखो 2 कलर का ये माइका है, एक ब्राउन और एक मरून। तो 2 अलमेरा बन रही है ना, तो एक जो किचन वाली उसमें मैरून रहेगा, और जो ब्राउन है वो हम बेडरूम में रखेंगे। और मुझे तो ये वाला बड़ा अच्छा लग रहा था, जो कीर्ति के दरवाजे पर लगा हुआ है, लकड़ी वाला शाइनिंग वाला। लेकिन हमें चूंकि अपने बेड और ड्रेसिंग का मैचिंग करवाना था, इसलिए हमने वो वाला ब्राउन लिया जो अभी आपने देखा। तो ये वाला बन रहा है किचन वाला, इस साइड जो रखा है पतला वाला, अब जहाँ से भाई ने चाय उठाई। और जो बड़ा वाला सामने दिख रहा है एक डोर है, वो बेडरूम के लिए है, जिसमें हम कपड़े रखेंगे। तो इस तरीके से मैंने शेल्फ बनवाई हैं। मैं जब नीचे आ जाएगा तो सारा डिटेल्स बताऊंगी कि क्यों किस तरीके से अलग अलग साइज़ के मैंने ये बॉक्सेस बनवाए हैं किचन के लिए, क्योंकि किचन में हर साइज़ के डब्बे होते हैं ना,
उसके हिसाब से बोल रहे हैं भाई कि आज शाम तक ये दरवाजे वरवाजे लग बन जाने वाले हैं, मतलब अलमारी के गेट तैयार हो जाएंगे, तो शायद वो रात में नीचे भी रख देंगे। अब मैंने निकाली है लहसुन, क्योंकि सब्जियां तो साफ हो गई, सुबह सुबह लहसुन आँख खोलते ही छीलना बड़ा कंटाल आता है नहीं। और फिर देखो, मैंने एक बार टिप बताई थी टिप्स एंड ट्रिक्स में कि लहसुन कभी भी साफ करना है तो लहसुन की गांठ में आप ऊपर से ठोकर मारो तो सारे के सारे दाने अलग आ जाते हैं, और जितना भी छिलका है वो पूरा अलग हो जाता है। ये करीब 5 से 6 गांठ थी लहसुन की, बड़ी बड़ी, अभी अभी उठाई मैंने बास्केट से, तो देखो एक पूरा डब्बा भर गया छिलके से। तो छिलका इतना सारा होता है, और ये फाके फाके अलग हो गई हैं, बड़ी बड़ी सी, बड़े साइज का था लहसुन। तो ये एक डब्बे में रख दिया मैंने, और ये दाने दाने हो गए हैं। अब सबको छीलूंगी तो आपको तो पता है लहसुन इतना सारा छीलो तब भी 1 कटोरी दाने निकल पाने हैं। तो इस डब्बी में रखती हूँ मैं लहसुन, ताकि फ्रिज में पूरी सब्जियों में ऐसे पूरे फ्रिज में महक ना फैले। ये ढक्कन टाइट है इस डब्बे का। और मैं छिलका जब निकालती हूँ लहसुन का, उसके लिए भी मैंने बहुत बार टिप बताई है, लेकिन मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि लहसुन डैमेज ना हो, क्योंकि एक भी लहसुन अगर कटा हुआ फटा हुआ आपकी डब्बी में रहेगा ना, तो पूरी फ्रिज में वो महकता है और डब्बी में भी महकता है। तो मैं बहुत साफ तरीके से लहसुन साफ करती हूँ। तो जैसे नाइफ लेके बैठी हूँ ना, तो जो ऊपर हार्ड वाला पोर्शन है उसको हल्का सा नाइफ से निकालती हूँ, फिर पूरा निकल जाता है। इस तरीके से खोल के रखने से ना लहसुन का पूरा एक एक कली निकलती है। तो ये देखो, एक डब्बी लहसुन साफ हो गई, तो चलेगा 8-10 दिन। वैसे लहसुन मैं कम यूज़ करती हूँ, लेकिन मैंने ज़्यादा छील के रखा है। मुझे लहसुन का तेल बनाना है। विंटर सीजन में हम लोग सरसों के तेल में लहसुन और अजवाइन हींग डाल के तेल पका के रखते हैं, फिर वो ऐसे बॉडी लोशन की तरह यूज़ करते हैं, फिर बिल्कुल भी हाथ पैर फटते नहीं हैं। तो बना के रखना है मुझे। तो ये मैंने अलग ऊपर वाले सेक्शन में रखती हूँ लहसुन, और यहाँ पर ये सारी चीज़ें, और बस ये वाला काम बहुत बड़ा काम होता है। मतलब ये सारी तैयारी रखी रहती है, जैसे टमाटर धुले हुए हैं, हरी मिर्ची साफ रखी हैं, अदरक और धनिया की पत्ती, ये सब चीज़ें ना। तो कुकिंग में टाइम आपका बहुत बचता है, बहुत टाइम सेविंग होती है। फिर सुबह तो मेरा सबसे मतलब इम्पोर्टेंट काम सुबह रोज़ वही होता है, सब्जी रोटी बच्चों को टिफ़िन में देना है, मतलब देना है। उसके लिए फिर आलस नहीं आता है। आटा सब्जी छौंक देती हूँ, उतनी देर में आटा गूँथा, बस रोटी तैयार होगी। और सुबह मैं इसलिए करती हूँ क्योंकि तीनों को देती हूँ, मतलब शुभी शुभम तो टिफ़िन लेके जाते हैं और ओम नाश्ता करके जाते हैं। तो जो बच्चों के लिए बनाती हूँ अक्सर फिर वही ओम खा के निकलते हैं। और जब सारे काम टेबल पे हो गए हैं, पूरा टेबल इसी तरह पोंछती हूँ मैं डेली 2 बार करीब। खाना जब हो जाता है तब उस खाने के बाद भी पोंछती हूँ, और एक बार सुबह जब मैं कोई भी काम करूँ किचन के, जैसे ये सब्जी वब्जी लेके बैठी हूँ, छीलना काटना है, या सुबह नाश्ता भी होता है, सुबह जब मैं हॉल की साफ सफाई करती हूँ, डस्टिंग करती हूँ, तब भी मैं एक बार टेबल पोंछती हूँ। और मैं देखती हूँ कि वो जो हैंकी जिसको मैं टेबल पोंछती हूँ कितना उसमें गंदगी निकलती है। इसीलिए उसमें मैंने बताया ना, मैं मैट कोस्ट और ये सब रनर वगैरह नहीं डाल कर रखती हूँ। और लगाते हैं जब कोई गेस्ट आते हैं तब फिर लगाते हैं, जब डाइनिंग टेबल सजानी होती है खाने खिलाने के लिए तब लगाती हूँ मैं, अपने खुद के यूज़ के लिए नहीं। क्योंकि जैसा पोछा से साफ होता है ना, मेरे उतना अच्छा से साफ कपड़े से नहीं हो सकता। और रोज रोज तो उसकी वो जो चादर डालेंगे हम, तो वो पूरी धुलेंगे नहीं, क्योंकि मैं जब भी डालती भी हूँ तो हमेशा कपड़े का डालती हूँ टेबल में कवर, ताकि वो उसको उठा के धो सकें, प्लास्टिक वाला नहीं, क्योंकि वो गंदा दिखता नहीं है पर वो खूब जम के गंदे होते हैं। अब मैं बैंगन भून रही हूँ, मैंने बर्तन हटा दिए हैं सिंक से। और ये देखो, बैंगन में मैंने हल्का सा तेल लगाया था, ग्रीस किया था, पहले बता चुकी हूँ मैं। हल्का सा ऑयल लगाने से ना छिलका बहुत ही इजीली निकलता है और जल्दी से भुन जाता है बैंगन। बैंगन में थोड़ा सोनापन भी आता है तेल लगे होने की वजह से। और अंदर मैंने कट करके लहसुन डाले थे, तो लहसुन डालने से जो लहसुन की 2-3 कली अंदर पहुंची हैं वो एकदम गरम भाप में भुन गई हैं लहसुन भी। और वो भुनी हुई लहसुन का टेस्ट बहुत अच्छा होता है, और वो मैश हो जाती हैं लहसुन, वो अलग से कली कली नहीं दिखती हैं। क्योंकि अगर काट के डालो तो शुभी तो हमारी पूरा चुन चुन के निकालती है लहसुन, उसको कहाँ से दिख जाते हैं। और बैंगन का भरता खाने की बड़ी शौकीन। शुभम तो बैंगन का भरता खाना नहीं चाहता, लेकिन मैं सिर्फ शुभी की के वजह से बनाती हूँ, उसको बहुत पसंद है। और एक को बिल्कुल ना पसंद है, लेकिन बनाती हूँ मैं। तो बैगन ये देखो, और जैसे गरम था तो मैंने पानी डाल के उस दूसरी प्लेट में रखा ना, तो छिलका तुरंत निकल गया। ये एक टिप है और बहुत ही इजी टिप है ये, सच में। बैंगन का भरता का छिलका निकालना हो बैंगन भुनने का, तो थोड़ा सा पानी डाल के रखो प्लेट में, आप देखो छिलका पूरा अलग
और बैंगन एकदम क्लीन हो गया और उसको कट करके भी देखा अंदर कोई कीड़े वगैरह तो नहीं है और एकदम सॉफ्ट है। और देखो इन बैंगनों में हल्का बीजा निकला। मैं पहले बैंगन देख के समझ गई थी। ओम सब्जी लाते हैं बैंगन छूते ही मैं बता देती हूँ कि इसमें बहुत बीजे निकलने वाले हैं और इसमें बीजे नहीं निकलेंगे। मैंने इन बैंगन की तारीफ की थी और बिल्कुल ये वैसे ही निकले, एकदम सॉफ्ट बैंगन है। अब मैंने लहसुन बारीक काटी है 4-6। लहसुन थोड़ी ज़्यादा डालनी चाहिए बैंगन में, सही रहता है, बादीपन कम होता है उसका। और छोटे छोटे प्याज चुन के निकाले हैं काट रही हूँ उनको, समझ गए होंगे प्याज क्यों छोटी ली जा रही है। और हरी मिर्ची काट ली है। अदरक का कद्दूकस करके पेस्ट बनाया मैंने 1 चम्मच। तो मैं छोटी वाली कद्दूकस रखती हूँ फ्रिज में एक छोटी सी प्लेट के साथ, जो मैं चाय में भी अदरक कद्दूकस करके डालती हूँ, उसी से मैंने अभी कद्दूकस करके इसके लिए भी निकाला है। और टमाटर के छोटे टुकड़े कर लिए हैं। धनिया की पत्ती मैंने काट के टिफ़िन में रख ली है ड्राई। अभी सुबह ये 2 टाइम चल जाए इस हिसाब से थोड़ा थोड़ा काट के रखती जा रही हूँ मैं इन दिनों हरा धनिया। बार बार हाथ धो फिर काटो। मैंने सरसों का तेल गरम किया है, ऐसे अंदाज से डाला है 2-3 चम्मच, आधा चम्मच जीरा और ये 1 चम्मच भर के लहसुन बारीक कटा हुआ, इसे फ्राई करेंगे। और हमने 2 से 3 हरी मिर्ची बारीक काट के डाली है तेल में, तो इसे भी फ्राई कर लेंगे। अब ये जीरा लहसुन और हरी मिर्च अच्छे से फ्राई हो जाएं, सरसों का तेल पहले अच्छे से गर्म हो जाए, फिर अगर आप कुछ भी छौंकते हैं तो उसकी तेल की स्मेल नहीं आती है। इनफैक्ट जो चोखा बनता है बैंगन का चोखा, उसमें तो कच्चा तेल डालते हैं। और अब मैंने बारीक कटी हुई प्याज डाल दी है, इसे डालकर भी भूनेंगे। मैं सत्तू का इंतज़ार कर रही हूँ, सत्तू आ जाए फिर मैं आपको एक दाल बाटी और चोखा बना करके दिखाऊंगी, खिलाऊंगी कैसे दिखाऊंगी। वो सत्तू भर के जो बाटी बनती है ना और उसके साथ मिक्स दाल बनती है और चोखा बनता है, बहुत अच्छा लगता है विंटर्स में। 1 चम्मच अब मैंने कद्दूकस किया हुआ अदरक डाला है, उससे भी डालकर भूना है। मेरे पास गैस तंदूर है, मैं जब वो बनाऊंगी ना तो गैस तंदूर में बनाऊंगी वो वाली बाटी, मज़ा आएगा। और बारीक कटे हुए टमाटर डाल दिए हैं और थोड़ा सा नमक डाला है जिससे टमाटर गल जाएं। इवन मैंने तो टेस्ट के अनुसार नमक डाल दिया है बाकायदे एक ही बार में ही। और लाल मिर्ची आधा चम्मच करीब, थोड़ा कलर अच्छा आएगा भरते का। और हरी मिर्च से तो तीखापन है ही। और सबको डाल करके भून लेंगे और इसे ढक देंगे जिससे टमाटर गल जाएं, क्योंकि टमाटर नहीं गलेगा तो शुभी एक एक टमाटर चुन चुन के प्लेट में साइड में रखती जाती है, इसलिए मैं टमाटर को पूरा गला दूंगी। तो ढक करके पकाया मैंने तो तुरंत टमाटर भी अच्छे से पक गया, क्योंकि नमक डला हुआ था और छोटे टमाटर हैं। अब हमने ये डाल दिया है बैंगन। बैंगन डालने के बाद खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे मसाले में, जो कि मसाले तो कुछ नहीं होते भरते में, सिर्फ नमक और लाल मिर्ची ही है और प्याज लहसुन अदरक। लेकिन बस ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है। इसे खूब अच्छे से पूरा मैश करना। अगर कहीं पे ऐसे मोटा भी बैंगन का भरते का दिख रहा है तो उसको भी अच्छे से हमने उसको ऐसे दबा दबा के पूरा चटनी बना डालनी है, मतलब भरता कहते ही उसको, इसलिए उसका पूरा कचूमर बना दें भरते का। और उसके बाद अब बारीक कटा हुआ हरा धनिया। किसी व्यूवर ने पूछा कि आप धनिया धोती नहीं है क्या? अरे भाई बिना धुले तो धनिया बिल्कुल यूज़ नहीं करती हूँ मैं। तो जैसे मैंने थोड़ा सा बंच निकाला, उसे धो के ऐसे छन्नी में रख दिया और जब वो ड्राई हो जाता है फिर मैं उसको काट के रख लेती हूँ, इसलिए वो ऐसा दिखता है। वरना धनिया इतनी मिट्टी वाली होती है, उसे बिना धुले कैसे यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने ढक दिया है। अब आगे घर के काम होंगे। जब घर के सारे काम हो गए साफ सफाई वाले, क्योंकि वो सब तो अभी जो आपने देखा वो तो किचन के से ही था, उससे घर का कोई लेना देना नहीं था दोनों कमरों की चादर ठीक करना, डस्टिंग करना, झाड़ू पोछा होना। और आज मैं देर से रोटी बना रही हूँ। मैंने 2 कटोरी मक्के का आटा लिया है और उसमें आधा कटोरी करीब गेहूं का आटा मिक्स करेंगे। तो मक्के का आटे में थोड़ा सा नमक डालेंगे हम, जैसा हमेशा डालती हूँ। और ये मक्के का आटा मैंने पिसवाया था, 2 किलो मक्के बाजार से मंगाए थे, एकदम साफ सुथरे कॉर्न, और उन्हें चक्की से पिसाया है। तो एकदम प्योर है ये, इसमें कोई मिलावट नहीं है। बस हमने 2 कटोरी मक्के के आटे में आधा कटोरी गेहूं का आटा डाला है। अब इसे अच्छे से हम लोग गूंथ लेंगे, जैसे पानी डालते जाते हैं थोड़ा थोड़ा अंदाज से डालते जाओ, फिर वो मक्का फूलता जाता है। मक्के का रवा फूलेगा धीरे धीरे, फिर देखेंगे आप पानी सोखता जाता है वो आटा, फिर उसके हिसाब से आप मलेंगे, मतलब सॉफ्ट सा आटा तैयार होगा खूब अच्छा सा। उसको चिकना भी कर लेंगे पूरा गूंथने के बाद। अब इसे थोड़े बड़े बड़े साइज के बॉल्स बनाएंगे, जैसे रोटी से थोड़ा बड़ा, जैसे मैं गेहूं के बॉल्स बनाती हूँ ना, उसे थोड़ा बड़ा।
क्योंकि बहुत पतली नहीं बेलेंगे इसको, मीडियम ही बेलेंगे। और रोल गोल गोल लेके लड्डू जैसा, फिर उनको अच्छा सा अ, इसमें चिकना कर लेंगे। और उसके बाद फिर ऐसे रोलिंग पिन से रोल करेंगे। घुमाने के लिए आप हाथ से भी, जैसे आप देखो मुझे मैं कैसे ऐसे हल्का सा बर्तन लगा है, ऐसे रोटी को हाथ से हिला घुमा देती हूँ ऐसे, तो वैसे आप घुमा सकते हैं, घूम जाती है वो खूब आराम से। और दोनों ही साइड से खूब अच्छा सा बेलो। और ये वाली रोटियां जैसे हल्का सा गेहूं का आटा मिक्स है ना मक्के में, तो खूब अच्छे से गोल गोल घूमेंगी भी वो रोटियां और गोल बनेंगी भी। और ज़्यादा किनारी फटेगी भी नहीं, क्योंकि प्योर जो ऐसे मक्के का आटा रहता है तो थोड़ा सा अगर किनारे से ऐसे गोल शेप नहीं आता है तो इस तरीके से अच्छी परफेक्ट रोटी तैयार हो जाती है। अगर कुछ न्यू व्यूवर हैं जैसे जिन्होंने मक्के की रोटी नहीं बनाई है, वो भी खूब आराम से बना पाएंगे। ऐसा कुछ नहीं है कि मक्के की रोटी या फिर ज्वार बाजरे की रोटी बनाने में कुछ दिक्कत है, बल्कि विंटर सीजन में ये सब रोटियां बीच बीच में बनाते रहना चाहिए, तो थोड़ा टेस्ट भी चेंज होता है और फायदेमंद भी होती हैं। तो और इन्हीं दिनों खाई जाती हैं ये सब चीज़ें ना, क्योंकि हैवी खाना विंटर्स में तो हो जाता है, गर्मियों में नहीं होता, सब हल्का खाना चाहते हैं। तो इस तरीके से ये देखो सारी की सारी। और आज मैंने देर से ही रोटियां सेकी हैं, 2 बजे के बाद ही मैंने आटा लगाया, क्योंकि ये गरम रोटियां अच्छी लगती हैं। बच्चे स्कूल से आएंगे ना, इसके हिसाब से मैं देर से ये रोटियां सेक रही हूँ। क्योंकि भरता बना भी दिया तो उसे गर्म कर लिया इंडक्शन में, इसलिए मैंने उसको पलटा नहीं था, वो इसीलिए पैन में ही रख दिया था, मैंने छोड़ दिया था ढक के। फिर बाकी काम करती रही। अब रोटियों को खूब अच्छे से सेकना चाहिए, क्योंकि ये इतनी पतली भी नहीं होती हैं। तो आँच ना बहुत तेज़ नहीं रखें, तेज़ रखेंगे तो लाल लाल सी तो दिखेंगी। जैसे ये फूल रही हैं, दो परत अच्छे से खुल रही हैं और अंदर तक पक जाती हैं, खूब अच्छे से घुमा घुमा के बाट भी पूरी सेक लेनी चाहिए किनारी से लेके अंदर तक। तो रोटी सिकी हुई सी रहेंगी, फिर कच्चापन नहीं लगेगा। और इन रोटियों में सफ़ेद मक्खन बहुत अच्छा लगता है, मतलब जो मक्खन बनाते हैं हम लोग घर में, मलाई फेंटते हैं, उसके बाद जो पूरा मक्खन हम लोग पका लेते हैं ना, उस समय जो सफ़ेद मक्खन निकालते हैं वो थोड़ा सा कटोरी में बचा के रखे विंटर सीजन में, मक्के की रोटी में या फिर बाजरे की रोटी में वो सफ़ेद मक्खन बहुत अच्छा लगता है। और ताज़ी दही खाएंगे आज हम लोग दोपहर के समय ना, विंटर सीजन में मैं बता भी चुकी हूँ, पिछली बार भी बताती थी मैं। मतलब अगर आप सर्दियों में भी दोपहर में दही खाते हैं तो बहुत अच्छा है, नुकसान नहीं देता, बच्चों को भी देती हूँ मैं। तो मैंने भुना जीरा पाउडर और हल्का सा लाल नमक डाला है, भरता गरम कर लिया है, थाली में निकाला। और शुभी का फेवरेट केले के चिप्स, शुभम को भी बहुत पसंद है। और मक्खन नहीं था, मैंने घी ही लगाया है गरम गरम रोटियों में, इसलिए मैंने कैसरोल में पहले से बना के नहीं रखी थी, अभी बनाई हैं तो रख दी है कैसरोल में। और ये थाली है मेरी और शुभी की, क्योंकि शुभम बैगन का भरता नहीं खाता है, तो उसको सेम थाली थी, लेकिन उसने शेव भाजी ली है। कल रात जो शेव भाजी बनी थी तो रखी थी फ्रिज में एक कटोरी, मैंने गरम करके दिया उसको। शुभम ने बोला कि मैं ये भरता नहीं खाऊंगा, भरता नहीं खाता है वो, मुझे मालूम था कि मैं कहूँगी भी तब भी नहीं खाएगा। और इसीलिए वो हम लोग के साथ नहीं बैठा है कि वो अलग खाना खा रहा है सोफे में बैठ करके, और हम दोनों अभी साथ में खा रहे हैं, मैं और शुभी। आज शुभी अब एग्ज़ाम ख़त्म हो गया तो शुभी भी देर से ही आने लग गई है, और शुभम भी अपने टाइम से आया है। तो सब तीनों लोग ही खा रहे हैं, रोटी गरम है, बहुत अच्छा लग रहा है। शुभी और हम तो खूब खुश हैं बैंगन का भरता खा के। शुभम अपने केले के चिप्स दही और अपनी शेव भाजी खा रहा है। और उसके बाद खाना पीना हो गया, फिर हम लोग लेट गए, मतलब मैं लेट गई, शुभी तो अपना लिखती पढ़ती रहती है, शुभम भी। और फिर अब मैं उठी हूँ, चाय बनाई, शाम को ऊपर आए। मैं इसलिए शाम को और सुबह दिखा रही हूँ आपको कि प्रोग्रेस पता चल रही है आपको कि कितना बना। तो ये देखो दरवाज़ों के माइका लग रहे हैं, और ये जो वाइट कलर की स्ट्रिप दिख रही है ना ऐसे बीच बीच में गैप, तो ये चिपकाई जाती हैं माइका लगाने के बाद, फेविकोल से पहले चिपकाते हैं, फिर इनको स्टिक करने के लिए ऐसे स्टिकर जैसा लगाते हैं, वो स्कॉच टेप वाइट कलर की होती है। अब भैया चाय पी रहे हैं, मैं बाद में अभी नीचे जाके चाय पीऊँगी। और बस ये देखो अलमारी ऑलमोस्ट तैयार हो गई, ये दरवाजे हैं इस तरीके से, और सिंगल दरवाजे भी